लड़की है तू, थोड़ा अदब में रह, लोग क्या कहेंगे। अनजान लड़कों से बात मत किया कर, मॉडर्न कपड़े पहनकर बाहर मत निकला कर, वरना लोग क्या कहेंगे। लड़की है तू, चुप रहा कर, ज़्यादा मत बोल, लड़कों जैसे सपने मत देखा कर, तू उनकी तरह आज़ाद नहीं रह सकती। अपने हक की बात मत सोच, वरना लोग क्या कहेंगे, क्योंकि लड़की है तू। सही कहा, लड़की हूँ मैं, समाज के इशारों पर नाचने वाली कोई कठपुतली नहीं, लोगों के कहे मुताबिक चलने वाली कोई रोबोट भी नहीं, बल्कि मैं एक लड़की ही हूँ जिसे अपनी ज़िंदगी जीने का पूरा हक है और अपने सपनों की उड़ान भरने का अधिकार भी है, क्योंकि इस समाज का मैं भी एक हिस्सा हूँ और मेरी भी कुछ ख्वाहिशें हैं।